है देखा। और फिर उसके बाद दरवाजा खुलता ही से। क्या ये घुंघरू मुंह से बच सकते दोस्तों? नहीं ना। हम बड़े नसीब वाले कि हम जहाँ पे पैदा हुए, बनारस, पूरी दुनिया में इसकी जगह कोई नहीं ले सकता। सारे कलाकार यही पैदा होते हैं। है देखिएगा, मेरे पैर में घुंघरू नहीं है। अगर कोई चलती तो घुंघरू कैसे बजते हैं? देखते हैं कि आपको पसंद आती नहीं, आपकी तालियां बताएंगी। ये नहीं, घुंघरू ओरिजिनल आवाज है ऐसे। क्या बात है, क्या बात है, बहुत सुंदर रफी। है ना। फिर दरवाजा खुलता, 20 साल बाद जंग लगा हुआ ऐसे। थैंक यू।